बिलादरी इस मकड़ी मैं इस वजह तो मकड़ी आदा कि जरा सादा सैलेज खराब थी चुका है तो असा चाह के बाहर भुका दिता है। ठीक हो गया। ये देखो ये सारा ये स्मैल आती पई है, चाह के बाहर सारा भुका दिता ने। और इस मकड़ी के काम देखो कि वह मकड़ी मिट्टी के कढ़ के तो वह सैलेज खानी खलोती है। ये देखो ये कोई धोखा नहीं, कोई फ्रॉड नहीं, थोड़ी अखां के सामने दाता सोडा वाटर तैयार हो रहा है। तो चाड़ी यार शाहपुर पड़े नहीं यार मसात ही तो थोड़ी होंगी यार, तुम सारे जिले की आ गई हो तो अस नाल वो करें पे। अस्सलाम वालेकुम बिलादरी, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? उम्मीद करें ना मेरे सारे भैन बिरा ठीक ठाक। उस अल्लाह पाक सारे बिरावां दे माल जान इदा ताबरू हर शरीफ हिफाजत फरमाए। अल्लाह पाक सारे मुसलमानों दी बच्चियां दे नसीब अच्छे फरमाए। फिर से रौनकें बहाल हुई मुर्शिद, ये हमारा न्यू फॉर्म भी भर चुका है। तो जनाब चेक करो माशाल्लाह, एक सादा छोटा जिहा मिनी रेवड़ या मिनी फार्म स्टार्ट हो चुका है जनाब दमानी भेड़ा का। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह देखो ना रौनक वावा नहीं बन गई। अगे साढ़े कोल वधियां तकरीबन 7 जानवर पहले वधे ते 8 जानवर जनाब अल्हम्दुलिल्लाह होर पहुँच गए। अज की जी परचेजिंग के हवाले नाल मैं डिस्कस करनी आई, ये जी बहुत सबक वाली वीडियो है न्यू फार्मर वास्ते। चाहे कोई फार्मर न्यू बकरी का शौक करेंदा तो चाहे भेड़ का करेंदा, तो वो जनाब कोई तो टोटल लेलियां तो वधा आंदा, कोई आता है जी मैनू तो ज़्यादातर तो मैनू तो जड़ियाँ कल आनियां ना 2 बच्चों तो थले वाली गल ही कोनी होंदी। अच्छा उस तो इलावा जनाब कोई आता है कि मैं प्रैगनेंट जानवर लैने ते कोई आता है कि मैं जानवर सूए लैने और बच्चों वाले जानवर लैने ने। तो बहुत जो बेहतरीन आइडिया होंदा है एक न्यू फार्मर की परचेजिंग का, तो वो ये है कि मैं जो तुहानू प्रैक्टिकल दिखवांदा पिया कि जेहदे तादाद भी पूरी थी वैसी, थोड़े जे टाइम लग वैसी, तो उस ये है कि जानवर भी लाइफ टाइम चलने वाले, जिंदगी मौत मेरे अल्लाह के हाथ के वास्ते। लेकिन जड़ा ना इतने एक होने के फार्मर की कोशिश होती है कि यार मैं एक लवा जानवर गिन गिना कि जड़ा काफ़ी अरसे तक मेरे को चलता रहा सी, काफ़ी अरसे तक मेरे को ब्रीड करेंदा रहा सी। तो खासकर जी भेड़ है, भेड़ के कदां वास्ते भी फार्मिंग करो ना तो एक क्वालिटी के एक कैटागरी के जानवर कदां वास्ते भी नहीं मिलते ना। तो प्रैगनेंट सारियां मिलदियां कट्ठियां, अगर कोई प्रैगनेंट करके घिन के आंदा है तो धोखे के मार के आंदा है, यानी कि अगले आधे प्रैगनेंट हैं उन्होंने कोई 2-4 प्रैगनेंट होंदियां वरना सारियां खाली होंदियां। ठीक है। कोई अच्छा उन्होंने बुढ़ियां आ वड़दियां सिर्फ धातियां धोई हुई होंदियां, तो कोई नूं कहें कोई ऐब होंदा है, कोई नूं कोई ऐब होंदा है। तो एक बेहतरीन जड़ा आइडिया है तो मैं अपने दोस्तों के नाल शेयर करदा पिया कि जेहदे जानवर की परचेजिंग भी पहले नंबर पर प्राइस भी नॉर्मल रही है, तादाद भी अच्छी कट्ठी थी वेंदी है, जानवर भी सारे सेहतमंद मिल वेंदे, जानवर भी सारे लवे मिल वेंदे। उस तो अगर जड़ा तो फार्मर की हुंदी किस्मत खवावना उसे मेहनत उस करनी है जो रिस्क नसीब के लिखा होया होंदा तो रब की जात देंदा है। तो ये तुस जानवर दे पे आओ इन्होंने ज़्यादा तो ज़्यादा यही समझो 6 दांत और कम तो कम जड़ा यही 4 महीने का जानवर सारे को मौजूद है, जेहदे टोटल तादाद थी गई है जानवरों की 7 ते 8 15 जानवर। ठीक हो गया। 15 जानवर 15 के 15 अलहमदुलिल्लाह लवे हो गए। अच्छा हुण जनाब जेडे 8 जानवर सारे को आए इस लेली की उम्र है 4 महीने, कम तो कम उम्र की है। ठीक है। ये जी वधी है ये तकरीबन 6 महीनों की है, वो जी वधी है वही तकरीबन 4 तो 4.5 महीनों की इस मिलती जुलती है। ये जी है तो ये भी तकरीबन 6-7 महीनों की है। ये जी आँधी पई है तो 8-9 महीनों की है। ठीक है। ये जी आँधी पई है तो यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा 10-11 महीनों की ये ही। लेकिन ये जी भेद है तो ये प्योर दमानी नहीं, ये दुंबे के क्रॉस ही ने। ठीक हो गया। ये पहले तो जेडे नॉर्मल छोटे दुंबे उन्होंने पठाने वाले तो ये उन्होंने क्रॉस है, ये यानी कि प्योर दमानी नहीं है। ਇਹਦਾ ਇਹ ਪਿਛੂ बूंडा दे गिना तो ये बूंडे तो महसूस थी है कि छोटी जी लाट है, लेकिन इन्हें मैं बड़ा निजा के दिखा पूछो उतले पासू थोड़ा बाहर है। तो आवाज़ ये थी कि जो फर्स्ट टाइम दमानी का इसका आंदा है तो वह तकरीबन ये जियां बच्चा आंदा है, ये नॉर्मल दुंबे के नाल क्रॉस है। ठीक है। तो ये जनाब जोड़े जानवर हैं ये लाइफ टाइम यानी कि ज़्यादा अरसे तक ब्रीड करने वाले जानवर हैं। इन्हों की जी तकरीबन जो 8 जानवर हैं 8 के तकरीबन जो जानवर हैं तो सारे क्रॉस होने वाले हुण, यानी कि अगू सावन बदरू वाली जी हीट आसी बारिशों के मौसम ये जानवर तकरीबन सारे क्रॉस ही वैसे हैं। 2 जानवर इन्होंने रहे वैसे हैं कि जी एक अगू खलोती है 4 महीना वाली तो एक ये जी खलोती है 4-4.5-5 महीना वाली। ये 2 जानवर फौरन क्रॉस कोना थी सन, तकरीबन 6 जानवर इन्होंने क्रॉस हो सन थी वैसे। ठीक है। उन्होंने 6 जी ये दुंबे के क्रॉस है तो ये मैंने इवें लगती है कि शायद वाली गल है कि ये भी क्रॉस पहले तो मौजूद हो। ठीक है। ये सेहत तो ये वजन तो इं लगता है कि शायद क्रॉस हो। अगर क्रॉस ना भी हुई तो ये 6 के 6 जानवर इस ब्रीड के क्रॉस थी वैसे। मेन मकसद गल करने का है कि फार्मर की यानी कि जी फैक्ट्री है तो वह फैक्ट्री की जिंदगी है वो जवानी। ठीक है। तो वो जवानी वास्ते फार्मर को जानवर अच्छे और लवे कट्ठे करने पाने, अच्छे लवे जानवर कट्ठे करने वास्ते उन्होंने थोड़ा जिहा टाइम लग पैंदा है। लेकिन जो ना अलहमदुलिल्लाह ये तुसां
आप देख गिनो बहुत कीमती आइडिया है कि कदा वास्ते भेड़ दी फार्मिंग करेंदे हो या बकरी की फार्मिंग करेंदे हो, उसका नतीजा ये निकलता है कि तुसा एक जानवर सेहतमंद एक्टिव जानवर घिनना है और जो तुहानू पसंद आवे जानवर वो घिनना है। ठीक है, उस दे तुसा हद नहीं रखनी कि सारा जानवर सारे प्रैगनेंट होवें, ये हद नहीं रखनी कि सारा दे तले बच्चे होवें, ये हद नहीं रखनी कि सारा दे तले दुध होवे। ठीक है, अच्छा ये जेडे हुण टोटल 15-16 जानवर साडे कोल इकट्ठे थे, इन्हां दे विच जनाब मिल्क कितना भेदा तलिया ये हुण दुध खुश्क करेंदी वधी है तकरीबन 100% गब्बा ने। उस तो बाद 2, उस तो बाद 3 त्रै भेड़ा सारे कोल आ गई मिल्क आलियां। पिछू जनाब 15 दे विच पिछू बच गई 12 भेड़ा जनाब सारे कोल एक ऐसियां हन कि जिन्हां दे विच 2-3 जानवर पहले तो समझो कि प्रैगनेंट मैनू लगदे हैं थोड़े बहु मैं अरसे दे। ठीक है, 12 दे विचू 3 होर लगे गए तो पिछू बचदे 9 जानवर ते 9 जानवर सारे कोल क्रॉस थी वाले। ठीक हो गया। इन्हां दी प्राइस की गल करां तो प्राइस सानू नॉर्मल दे विच जायज़ दे मिल गई। असल जिहड़ा बेनीफिट है फार्मिंग दे कि जानवर सानू सेहतमंद भी लभ गए, खूबसूरत भी लभ गए। तो तुसां भी खरीदारी के टाइम ये ख्याल रखना है कि जानवर तुसां लवा परचेज करना है, खूबसूरत जानवर परचेज करना है। उस दे विच ना तो तुसां सारियां लेलियां घिननियां जो उन्होंने काफ़ी टाइम लग पैंदा क्रॉस थी के बाद डिलीवर करने दे विच, ना तो सारियां प्रैगनेंट घिननियां कि खर्चा भी तुहाडा ज़्यादा थी सी उस प्रैगनेंट के चक्कर दे तुसां कुछ एक जानवर ऐसे होसन कि जेडे न गिनण वाले होसन ते तुसां परचेज कर बस उस सिर्फ प्रैगनेंट की शौक के पिछू तो वह तुहानू बचत की बजाय थोड़े दिहाड़ों बाद खसारे दे गिन वैसन। ना तो तुसां जनाब सारियां सूइयां होइयां घिननियां, सूइयां होइयां दे विच ठीक है भाई खसारे वाली गल तो कोई नहीं होंदी, लेकिन उन्होंने भी जानवर असां बुढ़े गिन बसां क्योंकि साडा एक शौक ही ये होना है, साडा एक बजट ही ये होना है कि असां सारियां डिलीवर थी हुई घिननियां तो सारियां सूइयां होइयां दा मुल भी ज़्यादा भरना है, रेट भी ज़्यादा भरना है। कोई जानवर बुढ़े तो कोई लवे घिनने पोसन तो बच्चा नहीं तो देख भी सां, लेकिन उस फैक्ट्री ने असां उजाड़ बसां कि जेहड़ी दे विचों असां होर मजीद कमावण आई। इस चीज़ उत्ते लाजमी गौर करना है कि बहुत कीमती एक गल्लां हैं कि जड़ियाँ ये जितने एक जानवर हैं जिंदगी मौत मेरे करीम रब दे हथें, लेकिन इन्हां दे विच अलहमदुलिल्लाह काफ़ी टाइम तक टोटल जानवर चलन वाले सेहत वाले मोटे ताजे फिट फाट हैं। ठीक है, और उस तो इलावा जनाब ये एक न्यू फार्म वास्ते बहुत कीमती शै है, बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। अच्छा हुण अगली गल मैं ऐड की थी मेरी वीडियो देख के काफ़ी सारे लोग मुतासिर थी कि मैनू कॉल करे सन कि भाई असां ये जानवर सानू तुसां देओ या तुसां घिन के देओ तो असां जनाब इन्हां दी फार्मिंग करना चाहते हैं। इन्हां जानवरों के किसी दोस्त को कोई जानवर नहीं मिल सकता, ये एक मेरी एक जगह उत्ते डील हो गई है। तो इन्होंने 15 तो इलावा भी 5-4 मैं होर भी नाल घिन के बात इंशाल्लाह कट्ठियां रवाना करे सा कलर कहार वास्ते ये जानवर टोटल मैं भेजने। ठीक है, जेडे दोस्त नूं चाहिदियां हो सन तो वो इंशाल्लाह मैं नैक्सट टाइम दे विच उन्हां दा शौक पूरा बराबर करवा दे सा। लेकिन उस दे विच एक चीज़ ऐड करेंदा वजां कि ये जानवर जेडे इलाके दे विच चराई ग्रेजिंग वसी होवे और उस तो इलावा खासकर पहाड़ी एरिया होवे। मेन मकसद है कि जेड़ा एक फार्मर है चाहे न्यू है तो चाहे पुराना है, चाहे गरीब है तो चाहे अमीर है, उस दे विच कोलू यानी कि जेड़ा है तां खर्चा कम तो कम उसका थी वे, यानी कि कोलू बाहर चराई वगैरह ऐसी चीज़ां वसी मिलन या रकबा अपना होवे। क्योंकि इस जानवर यानी कि लाजमी गल है छोटा जिहा जानवर है यदि यानी कि प्राइस अगर जायज़ है नॉर्मल है तो लाजमी गल है अगर बात प्रोडक्ट भी नॉर्मल होनी है। तो उस दे विच अगर कोई स्टॉल फीडिंग तो करना चाहता है तो वह खर्चा तो काफ़ी सारा उसी, लेकिन उसनूं आने वाले टाइम दे शायद कि अच्छी प्रॉफिट न मिले तो वह जनाब मैनू ये ना आखे कि लाला भाई तुसां जेडे जानवर देते हैं तो मैं खसारे जा। ये शौक तुहाडियां अपनियां होवणियां कि तुसां किहड़े रस्ते ते किहड़ी शहर ते चलदे पे हो और जेड़े इलाके दे विच ग्रेजिंग चराई अच्छी है, जेड़े इलाके दे विच दोस्तां दा रकबा अपना है और उन्हां दा इतना अखराजात नहीं है तो इस दे अच्छी मेहनत कर सकदा है, तेरी प्रोडक्ट पाल के सेल कर सकदा है, शौक कर सकदा है, अपने कुर्बानी दे जानवर तैयार कर सकदा है। तो उसका इतना यानी कि अखराजात ना हो सन तो उस वास्ते ये बहुत ज़बरदस्त ब्रीड है। ये इ'यां समझ भेड़ दे विच एक टेढ़ी बकरी है। तो ये जनाब भाई अज दी वीडियो उम्मीद करें ना कि मेरी वीडियो सारे दोस्त फार्मर हज़रात नूं आई सी पसंद। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो, तब तक दे सो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।